नजरन कराम अकम उर्दू टीचर में आपको खुश हमदीद कहते हैं आज एक मुख्तर से लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज जिस मौजुअ पर हम बात करेंगे वो है मगरबी तनकीद और मगरबी तनकीद के दो दबिस्तान हैं एक यूनानी दबिस्तान है और एक इंग्लिस्तानी दबिस्तान है जिसे यूनानी दबिस्तान को हम कदीम मनकीद भी कह सकते हैं लिहाजा आज की वीडियो में हम जो कदीम मगरबी तनकीद यानी जो यूनानी दबिस्तान है उसके हवाले से हम बात करेंगे और सबसे पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि तनकीद किस तरीके से वजूद में आई और तनकीद का मकसद क्या था और तनकीद की तारीफ क्या है ये मुख्तर जानने के बाद फिर हम आगे चले जाएंगे और जो यूनानी तनकीद है उस पर हम बात करेंगे देखिए इंसान में कुदरत ने एक तजस रखा है और एक फितरी ख्वाहिश रखी है कि इंसान कुछ ना कुछ जानना चाहता है समझना चाहता है अपने इलम में इजाफा करना चाहता है चुनाचे इसके लिए इंसान ने जस्तजूह की कोशिश की और अपने इलम में इजाफा किया और जब कुछ उसके इलम में आ गया जब वो कुछ जानने के काबिल हो गया तो उसकी ये कोशिश रही कि मैं मज़ीद जान सकूँ मजीद इल्म हासिल करूँ, और मज़ीद की जस्तजू ने तहकीक को जन्म दिया यानी जो मालूम उसके पास थी जो इल्म उसके पास था उसको इस्तेमाल करते हुए उसने मजीद इल्म हासिल करने की कोशिश में तहकीक शुरू किया जस्तजू शुरू की। और जब तहकीक उसने की तो उस तहकीक को, आ, के बाद तख्लीक सामने आया जाहिर है उसने जो कुछ सीखा आ, जो कुछ तहक़ीक किया वो दूसरों तक भी पहुंचाना था लिहाजा उसने तख्लीक की लिखा और जब उसने तख्लीक की तो फिर उसकी ये जस्तजू रही उसकी ये कोशिश रही कि जो तख्लीक मैंने की है जो कुछ मैंने लिखा है इसको मज़ीद में बेहतर करूँ इसको मैं मज़ीद अच्छे तरीके से पेश कर सकूँ इसी आ, कोशिश इसी सही ने तनकीद को जन्म दिया जिस तरह आम ज़िंदगी में भी यही होता है कि इंसान जो कुछ तख्लीक करता है क्रिएट करता है तो उसकी कोशिश होती है कि नेक्स्ट जो तख्लीक हो वो इससे बेहतर हो तो मिसाल के तौर पर सिंपली हम एक कुर्सी बनाते हैं तो उसमें कोई ना कोई ख़ामी होती है तो एक तख्लीकार की कोशिश होती है कि मैं जब नेक्स्ट कुर्सी बनाऊँ तो इसमें जो ख़ामियाँ हैं उनको दूर कर सकूँ उनको दूर करके एक अच्छी कुर्सी में बना दूँ तो जब वो उस कुर्सी में खामियाँ तलाश करता है उन खामियों को अलग करता है ख़ूबियों को अलग करता है तो यही तनकीद है तो वो जब दूसरी बार कुर्सी तखली करता है तो उन खामियों से पा कुर्सी बना लेता है तो इसी तरह जब फनफारा फनपारत तख्लीक़ करते हैं कोई किताब लिखते हैं उसमें भी ये होता है कि किताब लिखने के बाद उसमें जो जो ख़ामियाँ होती हैं उनको देखा जाता है उनको अलग किया जाता है और फिर नेक्स्ट टाइम जो किताब तख्लीक की जाती है उसमें वो खामियों को दूर कर दिया जाता है और इसी तरह तनकीद जो है ये एक तख्लीकार के लिए बहुत अहम है वो तख्लीक करते हुए भी तनकीद एक नुकाद ही होता है जब वो लिखना शुरू करता है तो उसकी कोशिश होती है कि मैं अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करूँ दुरुस्त अल्फाज इस्तेमाल करूँ इसमें ग़लती ना हो तो, तो जो तख्लीक के दौरान भी हम तनकीद से काम लेते हैं और तख्ीक के बाद जब ये फन दूसरे नुक़ों के पास चला जाता है जब वो तनकीद करते हैं जाहिर है वो ऐसी खामियों को भी निकाल लेते हैं जो असल तख्लीकार से पोशीदा थे या उनका जो जहन है वो उन खामियों तक नहीं पहुंच सकता था इसलिए जो दूसरा नुकात है वो खामियां निकाल लेता है तो तख्लीकार को भी पता चल जाता है कि ये ये खामी इसमें मौजूद थी जो मेरी नज़रों से पोशीदा रही इस तरह जो जब दूसरे जो नए तख्लीकार होते हैं वो भी इस चीज़ को मद्दनर रखते हैं कि फ़लां ने जो तख्ली किया था उसमें ये खामी थी उसमें यह बुराई थी लिहाजा इस बुराई को नहीं दोहराया जाएगा इसलिए हम कह सकते हैं कि बेहतरीन तख्लीक के लिए बेहतरीन फन पारे के लिए और अच्छी किताब के लिए तनखीद बेहद ज़रूरी है और तनकीद की अगर हम तारीफ़ करें चंद चंदा में तो हम यूँ कह सकते हैं कि किसी भी फन पारे की अच्छाई या बुराई सामने लाना याद रखना कि जब हम तनकीद की बात करते हैं तो यहाँ पर चूँकि हम अदबी लिहाज से तनकीद की बात कर रहे हैं आम ज़िंदगी में जिस तरह मैंने कुर्सी की मिसाल दी आम जिंदगी में भी तनकीद का अमल जारी रहता है इंसान तनकीद हमेशा के लिए हर चीज़ पर करता रहता है चाहे इंसान की शख्सियत हो चाहे कोई चीज़ हो चाहे ट्रेबल हो चाहे कुर्सी हो चाहे कुछ भी हो उस पर इंसान उसको तनकीद नज़र से देखता रहता है उसमें जो जो बुराइयाँ होती हैं जो ख़ामियाँ होती हैं उनको वो सामने लाता रहता है नजरिन करम ये थी चंद बातें तनकीद के हवाले से अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि कदीम मगरबी तनकीद की इब्ता कहाँ से हुई वैसे ये भी आप याद रखें कि मगरबी तनकीद का मतलब है तनकीद की तनकीद का वो दबिस्तान या तनकीद की वो बुनियाद जो मगरब में पड़ी मगरबियों ने जो तनकीद का आगाज़ किया और इस तरफ से जो हम मुसलमान मालिक हिंदुस्तान बरसैीर वगैरह वगैरह इसमें जो तनकीद की इब्तः हुई है उसको हम मशरक़ी तनकीद कह सकते हैं इसके भी मुख्तलि दबिस्तान हैं इन आने वाले लेक्चरों में हम इस पर इस हवाले से बात करेंगे तो कदीम मगरबी तनकीद की हम बात करें तो इसका आगाज़ होता है सुकुराज से वैसे बहुत से जो नुक़ात हैं वो ये भी कहते हैं कि सुकुरा से नहीं बल्कि उसके शागिर्द अफलत से होता है लेकिन आ... बहुत से नुकत इस बात पर भी इतफाक़ करते हैं कि सुराज से मगरबी तनकीद की इब्तदा हुई है वैसे ये बात याद रखें कि सुकरात से पहले भी आ... लोग तनकीद करते होंगे तनकीद की बुनियाद मौजूद थी लेकिन हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है हमारे पास कोई सबूत नहीं है कोई किताबें नहीं है कि हम उनको पेश करके ये कह सकें कि सुकरात से पहले फ़ला ने यूनान में तनकीद की थी फ़लाने न में तनकीद की थी तो इसलिए जहाँ से हमें प्रूफ मिलते हैं जहाँ से शवाद मिलते हैं वहाँ से हम आगाज़ करते हैं लिहाजा सुकर से जब हम आगाज़ करें तो सुराज यूनानी जो तनकीद है उसका हम कह सकते हैं बानी तर किया जाता है शवाहिद की रूह है। तो सुरात ने जो तनकीद की वो अदब से हट कर उन्होंने जम जमूरीत पर तनकीद की थी और उस जमाने में उसने कहा था कि जमहूरीत में तादाद को देखा जाता है अहलीत को नहीं देखा जाता काबिलियत को नहीं देखा जाता लिहाजा जिसके वोट ज़्यादा आए उसको हुकूमत सौंपी जाती है चाहे वो काबिल हो चाहे उसमें सलाहियत हो या ना हो उसने एक मिसाल भी दी थी कि जिस तरह हम कश्ती में बैठ जाते हैं तो उसमें वोटिंग नहीं होती उसमें यह नहीं देखा जाता कि किसके साथ ज़्यादा लोग हैं बल्कि ये देखा जाता है कि कश्ती को कौन चला सकता है लिहाजा उसे कैप्टन बनाया जाता है जिसमें कश्ती चलाने की सलाहियत होती है इसी तरह मुल्क के लिए भी होना होना चाहिए कि जिस इंसान में सलाहियत हो उसे मुल्क का कैप्टन बनाना चाहिए मुल्क का रहनुमा बनाना चाहिए बड़ा बनाना चाहिए अगर सिर्फ वोटिंग को सामने रखा जाए तो हो सकता है कोई ना अहल बरसर अकतदार आ जाए और मुल्क का बेड़ा गर्क करें तो सुकरात ने इसी तरीके से तनकीद की थी सुरात ने एक दूसरी चीज़ पे जो तनकीद की थी वो उस जमाने के देवता हैं लोग यूनान के जो लोग हैं वो देवताओं पर यकीन रखते थे तो सुरात ने तनकीद की थी कि देखो ये देवता खुद को पाए फ़ायदा नहीं पहुँचा सकते और हम उनकी हिफाजत पे मामूर हैं या हमारी हिफाजत के महताज हैं तो दूसरों को कैसे ये फलाह पहुँचा सकते हैं तो इन तनकीदी ख्याल को सामने रखते हुए नाकदीन ने कहा है कि जो कदीम मगरबी तनकीद है उसकी इब्तदा सुकरात से होती है सुकरात जो है आ, कदीम जो मगरबी तनकीद है उसके बानियों में से है सुकरात के बाद जो नाम हमारे सामने आता है वो अफलातून का है अफलातून सुकरात का बहुत ही होनहार शागिर था और सुरात के अकबाल को भी अफलातून ने हम तक पहुँचाया है उनके अकबाल को तरतीब दी है हालाँकि सुकरात ने खुद खुद जो है कुछ नहीं लिखा था कोई तहरीर नहीं की थी कोई तख्लीक नहीं की थी और अफलातून के तनकीद की बात करें तो उन्होंने एक फलाही रियासत का मिसाली रियासत का उसने तस्वुर दिया था यूटोपिया यानी एक मिसाली रियासत कैसे होगी और उस रियासत में उन्होंने जो मख्तलफ़ शबों के लोग हैं उनको उन्होंने म्मेदारियाँ भी सौंपी थी मिसाल के तौर पर एक लोहार की म्मेदारी क्या होगी सिपाही की म्मेदारी क्या होगी और एक रहनमा की म्मेदारी क्या होगी और एक आम शख्स की जिम्मेदारी क्या होगी उन्होंने जिम्मेदारियां भी बांटी थी और उन जिम्मेदारियों या उस मुमलिकत में उसने शुरा को शामिल नहीं किया था यानी उन्होंने शुरा को बिल्कुल बेकार समझा था और उसका कहना था कि जो शुरा हैं वो नक़ल की नकल करते हैं लेकिन ये भी आप समझने की कोशिश करें कि शुरा से जो उसकी दुश्मनी थी या शुरा से उसका जो इख्तलाफ था उसकी वजह क्या थी उसकी बुनियादी वजह यह थी कि उस जमाने में शरा ही ने उसके उस्ताद सुकरात पर इल्ज़ाम लगाया था और उन इल्जामात के नतीजे में सुकरात पर केस बन गया था और सुकरात पर मुकदमा चलाया गया था और फिर सुकरात को सज़ा मौत दी गई थी और उस जमाने के कानून के मुताबिक जहर का प्याला सुकरात को पेश किया गया था जिसने खुद ही वो जहर का प्याला उठा के उसने पिया था और मौत को उसने कबूल किया था तो ज़ाहिर है कि शहरा ने जब उसके उस्ताद महतरम के साथ ये हीसाफ़ी की थी तो वो शरा के सख्त ख़िलाफ़ थे इसलिए उसने अपने जो इसका मिसाली उसकी जो मिसाली रियासत थी उसमें उसने श्वरा को जगह नहीं दी और उसका कहना था कि जो शुरा हैं वो नकल की नकल करते हैं वो कैसे करते हैं देखें उसका कौल था कि दुनिया में जो चीज़ें हैं बेसिकली शुरू में एक एक चीज़ बनाई गई थी जैसे फितरत ने एक गए बनाई थी फितरत ने आम का एक दरख्त बनाया था फितरत ने एक फूल बनाया था उसके बाद जो दीगर हैं ये उसकी नकल हैं। और इसी तरह दूसरी जो चीज़ें होती हैं मिसाल के तौर तो पर आम जो मादी चीज़ें हैं मैं जैसे मैं टेबल की मिसाल दे दूँ तो उसके बारे में उसका तस्वुर था कि सबसे पहले ये एक जो टेबल बनाने वाला है आ, उसके जहन में आया था और उस जहन में आने वाली जो, जो चीज़ थी वो असल थी उसकी नकल उन्होंने बनाई कुर्सी की शिकल में और जो शुरा होते हैं या मशविर होते हैं वो उसकी नकल बना लेते हैं मिसाल के तौर तो पे एक शख्सियत एक बंदे के जहन में कुर्सी का ख्याल आया उसने कुर्सी बना दी उसकी जो जहन में जो ख्याल आया था उसकी नकल बना दी और एक मशविर ने जब एक तस्वीर बना दी तो उसने नकल की नकल बना दी तो उसने इसको नकाली करार दिया और नकाली करार देकर उन्होंने श्वारा को इंतहाई कम दर्जे के फनकार करार दिया और उन्होंने यह सोचा कि इनको जो है एक मिसाली रियासत का हिस्सा नहीं होना चाहिए और मैंने थोड़ा बहुत आ, मिसाल भी आपको आपके सामने रख दी बल्कि एक उसकी नफसियात भी आपके सामने मैंने रख दी कि ऐसा क्यों हुआ था कि वो श्रा से नफरत करता था और शायरी को उसने बिल्कुल फजूल चीज़ करार दी थी और उन्होंने कहा था कि एक मिसाली रियासत में शुरा नहीं होना चाहिए शुरा को मिसाली रियासत का ऐसा नहीं होना चाहिए तो अफलातून का जो नज़रिया था वो कुछ यूँ था अफलातून के बाद जिस शख्सियत का नाम आता है वो आ, अरस्तु हैं और अरस्तु तक्रीबन सैंतीस साल तक अफलतून के साथ शागिर्द रहा यानी उसके मदरसे में पढ़ा और बहुत अजीब बात ये थी कि इतना अरसा अपने उस्ताद से पढ़ने के बावजूद भी वो उसके उसकी तकलीद नहीं की उसकी पैरवी नहीं की बल्कि उसने अपने जहन को इस्तेमाल किया उसका तरीक़ा यूं था कि जितने भी यूनानी तख्लीक़ थे किताबें लिखी गई थी फन पारे थे उन्होंने उनका भरपूर गहरा मतलब किया और मताले करने के बाद फिर उसने तनकीद शुरू की और उसकी तनकीद जो है अपने उस्ताद जो अफलातून है उससे उसके नज़रियात मख्तल थे और उसका कहना था कि शारी जो है ना वो सिर्फ़ नकाली नहीं है बल्कि शायरी में इंसान अपना जहन भी इस्तेमाल करता है बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान के जहन में आते हैं इंसान इनको सोचता है और उनका तस्वुर को पेश करता है इसीलिए बहुत से शुरा जब शायरी करते हैं वो बिल्कुल नित नए ख्याल पेश करते हैं वो किसी मौजूदा चीज़ के बारे में नहीं बताते किसी मौजूदा चीज़ की नकल नहीं करते बल्कि अपनी तरफ़ से कोई ना कोई ऐसा तस्वुर पेश करते हैं जिसको हम बिल्कुल भी नकल नहीं कह सकते मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला के हवाले से जन्नत के हवाले से दोजह के हवाले से मौत के बाद जो ज़िंदगी है उसके हवाले से यानी इन चीज़ों की कोई इन चीज़ों का कोई वजूद हमारे सामने नहीं है ना अल्लाह ताला को हम देख सकते हैं ना हम जन्नत को जन्नत का नज़ारा कर सकते हैं ना दोजह को देख सकते हैं फिर भी जो शराय कराम होते हैं वो इन हवाले से मख्तलिफ़ वा तस्वुरा पेश करते हैं मुख्तलिफ़ ख़ ख़याल पेश करते हैं लिहाजा उसको हम नकल नहीं कर सकते तो अरस्तों की तनकीद का जो बड़ा वो था जिसको हम कह सकते हैं कि आ, बड़ा रोल था या बड़ा जाविया था वो यही था कि उसने अफलातून का जो नज़रिया था उसको मुकम्मल तौर पर उसने तब्दील कर दिया और एक नया नज़रिया पेश किया कि शारी जो है वो नकाली नहीं है बल्कि इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो एक शायर अपने जहन से पैदाशुदा ख्याल का हमारे सामने पेश करता है जिसका कोई वजूद नहीं होता और अरस्तु ने यह भी किया कि जो उस जमाने में अदब था ज़ाहिर है उस जमाने में सबसे ज़्यादा ड्रामे होते थे मंजूम ड्रामे शायरी में ड्रामे होते थे और मुख्तिफ़ुम के ड्रामे होते थे जैसे तरबियत ड्रामे जैसे अलमिया ड्रामे मजाही ड्रामे ठीक है आ... और रजमिया ठीक है तो उन्होंने इनको मुख्तलिफ अकसाम में तकसीम किया कि शायरी में रजम शायरी क्या होती है अलमिया शायरी क्या होती है और तरबिय शायरी क्या होती है और ज़्यादातर उन्होंने जो फ़ोकस किया है वो अलमिया शायरी को फ़ोकस किया है और उन्होंने उन ख़्याल को जो अलमिया शायरी में बयान किए जाते हैं उनको मौसर करार दिया है इसके बाद न ने जो नाम इस्तेमाल किया है कदीम मरबी तनकद में वो हरीस का आता है यानी होरेस भी एक मशहूर नक़ात थे और जिनकी किताब का नाम था आर्स का, आर्स का के नाम से उन्होंने किताब लिखी और उन जो दूसरे हैं जैसे सुकरात है जैसे अख्लातून है जैसे अरस्तु है, उनसे हटके हट के इन्होंने जो बात की थी जैसे अल्फाज के बारे में बात की थी उन्होंने मानवियत के बारे में बात की थी और और ये भी याद रखें कि इनकी जो तनकीद है वो शारी की शिकल में थी इन्होंने अशार की शिकल में तनकीद की थी यूँ कह सकते हैं कि इसने आर्ट्स पोइटिका में आ, आ, उन लोगों से हट के ऐसी चीज़ों को सामने लाया जो इससे पहले सामने नहीं लाए गए थे जैसे मैंने आपको बताया कि अलफाज के हवाले से मानी के हवाले से शाइतगी के हवाले से आ, और हद से तजावज के हवाले से ऐसे बातों के हवाले से उन्होंने तनकीद पेश की और तनकीद को आगे बढ़ाया और आखिर में जो नाम हमारे सामने आता है वो लंजाइनस का है वो भी एक मशहूर अकात थे और इसने जो है तासुराती तनकीद को सामने लाया था और याद रखें तासराती तनकीद में यह होता है कि Uh, कौन सा फन पारा जो है किस इंसान पे कितना असर करता है या यूँ समझे आसान अल्फाज में कि फ़न पारा कारीन पे क्या असर डालता है किस क़दर उनके जज्बात को बरंगीत करता है या उनको अपनी तरफ खींचता है इस चीज़ को देखा जाता है तो उसको तसुरती तनकीद कहते हैं तो लंज ने फन पारे से ज़्यादा कारीन पर तोजो दी उन्होंने ये देखने की कोशिश की कि कारीन किस अदब से मुतासर होते हैं और किस अदब से मुतासर नहीं होते नजर कराम आज का लेक्चर यही था जो हमने मगरबी तनकीद के हवाले से आप तक पहुँचाया और उम्मीद करता हूँ कि एक खाका आपके जहन में बन चुका होगा और जब भी आपने इस हवाले से बात करनी हो या कुछ लिखना हो आप आसानी से इन पॉइंट्स को सामने रखते हुए अदीम मगरबी तनकीद पर बहस कर सकते हैं बात कर सकते हैं इन नेक्स्ट लेक्चर में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जदीद मगरबी तनकीद या मगरबी तनकीद का जो इंग्लिस्तानी दबिस्तान है उसमें कौन कौन शामिल हैं और वे कैसे आगे बढ़ा उनके नज़रिया क्या थे इस हवाले से नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज